गाइस, वेलकम इन द क्विक लर्निंग सीरीज। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कैट माउथ के बारे में। कैट माउथ एक फ्लेक्सिबल लॉन्ग ट्यूब होती है जो किस किस को कनेक्ट करेगी, जो हमारे वेंटी सर्किट को हमारी ईटी ट्यूब से कनेक्ट करेगी। आप देख सकते हैं कैट माउथ के अंदर हमारे दो कनेक्टर होते हैं, एक कनेक्टर 1 और दूसरा हमारा कनेक्टर 2। जो हमारा कनेक्टर 1 होता है उसको हम ईटी ट्यूब से कनेक्ट करते हैं और जो हमारा कनेक्टर 2 है इसको हम वेंटी सर्किट या फिर एम्बीवैक्स से कनेक्ट कर देंगे। इसके पर्पस क्या क्या होते हैं, हमारा कैट माउथ ईटी ट्यूब को क्या करेगा, 360 डिग्री में मूव होकर हमारा कैट माउथ ईटी ट्यूब की डिस्प्लेसमेंट को प्रिवेंट करेगा, एयरवे में प्रेशर नहीं होने देगा और पेशेंट को इंजरी से बचाएगा। आप देख सकते हैं कैट माउथ के अंदर हमारे दो सक्शन पोर्ट होते हैं, 1 और सेकंड हमारा सक्शन पोर्ट स्मॉल सक्शन पोर्ट होता है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, जिससे हम पेशेंट की सक्शनिंग